हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे एक अमेजॉन पे का मतलब अमेजॉन बैलेंस 20,000 तक रुपए आप जीत सकते हैं या कुछ भी आप कर सकते हैं। तो आज मैं आपको वो दिखा देता हूँ। बस अमेजॉन डाउनलोड करके साइन इन या साइन अप कर दो और यहाँ पे आपको मिल जाएगी स्पिन एंड विन। तो यहाँ पे जब ये आ जाएगा फिर आप इस पर क्लिक कर दो, यहाँ पे स्पिन एंड विन पे। ओके, मैंने क्लिक कर दिया था तो फिर मैं पहले जीत चुका हूँ। तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि मैं बाद में क्या क्या जीतूंगा। मुझे लगता है आप लोगों को विश्वास नहीं होगा, पर मैं ये 20,000 तक रुपए जीतूंगा। देखिए, कॉन्ग्रेचुलेशंस, यू हैव एंटर्ड द लकी ड्रॉ टू विन 20,000 अमेजॉन पे बैलेंस। 6 क्वेश्चन पूछेगी इसमें और आपको उनका जवाब देना है। यहाँ पे मैंने 20,000 रुपये और मैंने एक वाटर हीटर भी जीता था। I'll show you the water heater। और ये मैं 1,000 रुपये जीता था। मैं ये भी जीता दिखा देता हूँ आपको। तो फिर ये देखिए, थैंक यू फॉर प्लेइंग, यू हैव एंटर्ड अ लकी ड्रॉ। ये 5 जनवरी को ये आ जाएगी मेरी। मैं अभी आपको खेल के भी दिखाऊंगा। तो ये देखिए, ये है मेरा। तो ये देखिए, 9,929 का वाटर हीटर मुझे फ्री में मिलेगा 1 जनवरी को। तो ये एक अच्छा चीज़ है आपको। आई थिंक ये वाला में सरप्राइज वाला में स्पिन एंड विन सरप्राइज गिफ्ट, तो ये वाला में आपको मैकबुक एयर तक मिल सकता है। तो ये बहुत अच्छी बात है। और मैं अभी आपको खेल के दिखाऊंगा। चलिए ये वाला खेलते हैं। तो आपको स्टार्ट पे क्लिक करना है। ऑन द अमेजॉन हेल्थ एसेंशियल सेल, one can get up to how much discount, fill in the blanks। तो आई थिंक 10%। आपको क्या लगता है, कमेंट सेक्शन में बताइए। आई थिंक 10% या 15% होगा। 10% दे देता हूँ। तो ये गलत हो गया, 50% होगा। तो आपको सारे जवाब सही देने हैं, एक भी गलत हुआ तो आप हार जाओगे, ठीक है। तो फिर द हेल्थ एसेंशियल सेल, तो मैं तो ये हार ही गया हूँ, तो मैं बैक कर देता हूँ और ये वाला खेलता हूँ। सुजाता दिवाकर्स फर्स्ट बुक, डोंट लूज योर माइंड, लूज योर dash, fill in the blanks to complete the title of the book। लूज योर, कमेंट सेक्शन में आप बताइए इसका आंसर क्या होगा। मैं तो सेल्फ दे देता हूँ। अबे वेट होगा, तो ये भी गलत हो गया। तो मैं क्या खेलूं, ये खेलता हूँ। ये मैंने खेल चुका था, ये खेलता हूँ। ये भी मैं खेल चुका हूँ। ये, तो ये मैं खेलता हूँ। विच ऑफ द चिकी मॉर्निंग पर्सनैलिटी mugs you can select to with the new Nescafe Cheeky mug pack। तो ये सही हो गया है। With the Nescafe Cheeky mug pack you can pick your mug with your favorite morning personality। I think true। ओके, ये सही है। The Nescafe Cheeky mug pack comes with a dash jar of Nescafe classic coffee, fill in the blanks।
आई थिंक 100 ग्राम। अरे ये गलत हो गया। तो ऐसे ही आप जीत सकते हो बहुत सारे रुपए। तो अभी मैं आपको प्राइस लिस्ट दिखा देता हूँ। तो ये सब 20,000 तक रुपए जीते हैं। जो भी सारे आंसर सही दे। ये देखिए HP ओमेन गेमिंग लैपटॉप, ये गेमिंग लैपटॉप जीता है। तो आप सब इस सब का जवाब दीजिए और जीतिए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।